जो रास्ता सबसे आसान हो वही रास्ता अपनाओ। यह कोट सरलता और स्मार्ट तरीके से काम करने का संदेश देता है। जीवन में हमेशा जटिलताओं से बचते हुए अगर हम आसान और प्रभावी तरीके अपनाएं तो हम अपने लक्ष्य को जल्दी और सही तरीके से प्राप्त कर सकते हैं। जो रास्ता सबसे आसान हो वही रास्ता अपनाओ। यह कोट सरलता और स्मार्ट तरीके से काम करने का संदेश देता है। जीवन में हमेशा जटिलताओं से बचते हुए अगर हम आसान और प्रभावी